एक हरे भरे जंगल में दो बंदर रहते थे। एक बंदर बहुत घमंडी था और दूसरा शांत व समझदार। एक दिन दोनों को एक रसीला फल मिला। घमंडी बंदर ने पूरा फल खुद खाना चाहा, लेकिन समझदार बंदर ने उसे आधा बांटने को कहा। घमंड में आकर पहला बंदर फिसल गया और फल गिर गया। समझदार बंदर ने मुस्कुराकर उसकी मदद की। तभी घमंडी बंदर को अपनी गलती समझ आ गई। सीख: घमंड नुकसान पहुंचाता है और समझदारी हमेशा जीत दिलाती है।